दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूं कि एक ऐसी नाव है जो बिना एक बूंद डीजल के सिर्फ सूरज की रोशनी से चलती है और हर दिन लाखों का ईंधन बचाती है, तो क्या आप यकीन करेंगे? मिलिए भारत की पहली 100% सोलर पावर्ड फेरी आदित्य से। इसकी छत पर लगे सैकड़ों सोलर पैनल इसे इतनी ऊर्जा देते हैं कि ये हर दिन लगभग 75 लीटर डीजल बचाती है। सबसे कमाल की बात, ये फेरी शून्य प्रदूषण, शून्य शोर और बेहद कम मेंटेनेंस के साथ पानी पर ऐसे चलती है जैसे टेक्नोलॉजी का कोई चमत्कार। केरल की बैकवाटर लाइनों पर चलने वाली आदित्य को दुनिया भर में ग्रीन एनर्जी का गेम चेंजर माना जाता है। दोस्तों, ये सिर्फ एक नाव नहीं, ये भारत का वो भविष्य है जो सूरज की ऊर्जा से ही आगे बढ़ रहा है।